इस तरह के मोशन ग्राफिक एनिमेशन और साउंड इफेक्ट कहाँ से लाएँ? ये मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको आ जाना है क्रोम ब्राउज़र में और वहाँ पर आपको लिखना है Adobe नेट। यहाँ पर आने के बाद सब फर्स्ट वाली वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आप देन उसके बाद मोशन ग्राफिक पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कोई भी यहाँ पर एनिमेशन जो आपको याद है वो आपको सर्च कर लेना है। जैसे मेरे को एडिटिंग आइकन चाहिए तो मैं यहाँ एडिटिंग आइकन सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमें बहुत सारे एडिटिंग आइकन देखने को मिल सकते हैं जो कि आप अपनी यूट्यूब की वीडियो में यूज़ कर सकते हो बिना कॉपीराइट के। उसके बाद में आपको आ जाना है ऊपर ही ऊपर मेन्यू पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। साउंड इफेक्ट बहुत से यहाँ पर साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, हज़ारों में साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो आप अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। देन उसके बाद आपको यहाँ पर फ्री म्यूजिक भी मिल सकता है जो कि आप अपनी यूट्यूब की बैकग्राउंड म्यूजिक में यूज़ कर सकते हो।